हेलो, दिस इज़ डॉक्टर कोमल दादलानी पंजवानी और आज मैं आपके साथ 5 नेचुरल रेमेडीज़ कोल्ड एंड कफ के लिए शेयर करने वाली हूँ। जो कोल्ड एंड कफ होता है वो ग्रेजुअली आता है, ऐसा नहीं है कि वो सडनली आ जाएगा, बट जैसे ही कोल्ड एंड कफ आपको स्टार्ट होता है उसी टाइम पे आपको ये रेमेडीज़ फॉलो करनी है। जैसे ही अगर आपको लगे कि आपके नोज़ में कुछ स्ट्रक हो रहा है, आपके को फीवरिश जैसा लग रहा है, आपकी आईज से पानी बह रहा है, तो उसी टाइम पे आपको ये रेमेडीज़ लेके कोल्ड एंड कॉफ को अटैक करना पड़ेगा। नहीं तो वो अगर आपको अटैक कर देगा तो वो फिर कॉम्प्लिकेशंस हो जाते हैं। तो सबसे पहला है कॉम्बिनेशन। इसमें सबसे पहले लेना है आपको 1 स्पून जिंजर जूस और इसके बाद इसमें ऐड करना है आपको पिंच ऑफ ब्लैक पेपर, काली मिर्ची। फिर आधा चम्मच आपको इसमें डालना है तुलसी का जूस। उसके बाद एक छोटा पिंच हल्दी का, टर्मरिक का, और फिर ऐड करना है एक छोटा सा पिंच सॉल्ट का, नमक का। और इसमें आपको फिर मिलाना है आधा स्पून हनी और इसको अच्छे से मिक्स करके आपको इसको सिप करके लेना है। ये आप दिन में 2 बार भी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें जो इंग्रेडिएंट्स अपन ने मिलाए हैं ये सारे एंटी इन्फ्लेमेटरी हैं और ये आपके इन्फेक्शन को रोकते हैं। और जो तुलसी लीव्स हैं ये एंटीबॉडीज़ के प्रोडक्शन में हेल्प करता है। सेकंड है, आपको काढ़ा बनाना है। उसमें आपको लेना है एक छोटा स्टिक गलोए का और उसमें मिलाना है आपको 3 से 4 तुलसी के लीव्स। इसको आपको 1 कप ऑफ वाटर में लेना है और इसको बॉईल करना है जब तक आधा कप नहीं हो जाता है। और फिर ये आधा कप आपको स्ट्रेन करके लेना है। आप मॉर्निंग में ले सकते हैं इसको। जो तुलसी है वो एंटीबॉडीज़ का प्रोडक्शन कराएगी और जो गिलोय है वो एंटीवायरल है, एंटीबैक्टीरियल है। तो जितने भी वायरस आपके गले में है उसको डिस्ट्रॉय करने में हेल्प करेगा। थर्ड है, आपको लड्डू बनाने हैं ड्राई कॉफ के लिए। तो उसमें आपको लेना है जिंजर, टर्मरिक और गुड़ और आधा स्पून घी का भी डालना है, क्योंकि आपका ड्राई कफ है। तो ड्राई कफ में और कुछ काम नहीं करता है, पर ये लड्डू जो हैं ये बहुत अच्छे से काम करेंगे। ये छोटे छोटे लड्डू बना के आपको खाना है। इसको खाने का तरीका ये है कि आपको इसको मुंह में डाल देना है और फिर इसको मेल्ट होने देना है। फिर उसके बाद इसको अच्छे से च्यू करके आपको खाना है। अगर आप ये लड्डू सुबह शाम भी खाते हैं तो आपको ड्राई कॉफिंग में बहुत आराम मिलेगा। फोर्थ है सॉल्ट वाटर गार्गलिंग। आपको क्या करना है, ल्यूक वार्म वाटर लेना है, उसमें 1 चम्मच सॉल्ट डालना है और आप उसमें 1 चम्मच हल्दी भी डाल सकते हो। योगा में बोलते हैं जो सलाइन लिक्विड है वो म्यूकस को लूज़ करने में हेल्प करता है। आपको 3 से 4 बार दिन में गार्गल करना है अच्छे से, जिससे कि आपका नेसल पैसेज जो है वो क्लीन हो जाएगा और आपका जो सोर थ्रोट का प्रॉब्लम है वो भी सही हो जाएगा। फिफ्थ है कि आपको हमेशा गर्म पानी ही पीना है। हर 1 घंटे में आपको गर्म पानी पीना है। गर्म पानी से क्या होगा, जितने भी टॉक्सिन्स हैं आपके नेसल पैसेज में वो सारे निकल जाएंगे बाहर और आपको एक सूदनिंग इफ़ेक्ट देगा। ये जितनी भी रेमेडीज़ हैं ये बहुत एक्सीलेंट रेमेडीज़ हैं, बट अब आपको फाइंड आउट करना है कि कौन सी रेमेडी आपको सूट कर रही है और कौन सी रेमेडी आपको इंस्टेंट रिलीफ दे रही है। और ट्राई करिए कि आप अपने आप को बहुत ज़्यादा पॉजिटिव रखेंगे, नेगेटिव न्यूज़ से दूर रखेंगे। स्टे हैप्पी, स्टे सेफ, स्टे हेल्दी। थैंक यू।